सा भी इंक्लाइन होगा ना तो वो जो सरफेस जनरेट होगी वो इंक्लाइन होगी। तो जब भी डाई बनानी है तो उसमें एग्जैक्ट एक्यूरेसी चाहिए माइक्रोन लेवल पे। तो उसमें तो ये अभी तो हम मैन्युअली सेट कर रहे हैं लेवल, उसमें तो लेज़र से सेट करते हैं लेवल। जैसा कि आप देख सकते हैं फिर जी प्रेक्षकों, ये है हमारा मशीन। यहाँ पे हम अभी पैरामीटर सेट कर रहे हैं। पैरामीटर सेट होने के बाद हम मशीन स्टार्ट कर देंगे। हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद। No, you have to set it according to the tool material. If you use graphite, then polarity will be different. So based on the tool material. तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ ये जो भी कूलर या पानी चालू हो चुका है, हमने ऑन कर दिया है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ आवाज़ बहुत हो रही है।